Hello everyone, welcome to Digimento Educations. So in this series of PGT Computer Science, we have started DBMS and last video we have discussed 50 questions of DBMS. Now today in this video we are going to discuss SQL and relational algebra questions. Okay, these 50 questions are very important because these questions will cover most of the part of DBMS. Okay, so SQL and relational algebra is a integral part of DBMS course. So today we are going to discuss the questions on SQL and relational algebra. So the first question is, there are two relations. Okay, we have two tables. First table is gate 2014. Okay, this is the name of table and these are the attribute: exam date, exam center and branch ID. Branch ID is the primary key. Okay, branch ID kya hai isme primary key hui, branch ID ke under kya hai underlines. Aur dusri table hai candidate. Candidate ke andar do attributes hai: roll number, name, BID, reference number, choice of date. Okay, ye sab attributes hai candidate table ke. So isme roll number primary key hai. In a candidate relation, BID is the foreign key which refers to the key of gate 2014. Suppose an insertion into candidate key. Okay, we are doing the insertion in candidate key and deletion from gate 2014 relation is done. Then which of the following statement is true? Okay, when we have two tables like this, okay, these are the two tables. So this question is simply asking about the referential integrity constraints. Okay, let us say this is my R table in which we have three attributes A, B, C, and this is my table S. Okay, in this table I have two attributes A and B. Okay, so this A is a foreign key which is referring to primary key of R. This is known as foreign key. Okay, here A is the foreign key and A is the primary key of R. So what is foreign key? Foreign key वो key है जो किसी और relation में तो as a normal attribute काम कर रही है, लेकिन किसी और relation में जिसको वो refer कर रही है उसमें वो primary key है. अब इन दोनों के बीच में बहुत गहरा relation है. Relation ये है कि अगर आप जो values यहाँ पर है already referred relation के पास में, इसको बोलते हैं referred relation, जिसको refer किया गया है, और ये relation referring, जो refer कर रहा है. Okay. तो रेफर्ड रिलेशन में जो एट्रीब्यूट्स, जो वैल्यूज हैं, वही वैल्यूज यहाँ पर हो सकती है. ओके, उनसे कम हो सकती है लेकिन उससे ज्यादा वैल्यूज नहीं हो सकती. मतलब क्या है, यहाँ पे 1 2 3 4 है तो यहाँ पे एंट्रीज जो है वो 1 2 3 4 के लिए ही हो सकती है, और यहाँ पे रिपीटेड वैल्यूज हो सकती है क्योंकि ये फॉरन की है, ये प्राइमरी की नहीं है, ये नॉर्मल एट्रीब्यूट है, इसके अंदर रिपीटेड वैल्यूज हो सकती है. तो एंट्रीज इस तरह से हो सकती है, लेकिन यहाँ पे कोई एंट्री 5 की नहीं हो सकती है क्योंकि 5 जो है वो रेफर्ड रिलेशन के अंदर है ही नहीं. तो इसके अंदर वही वैल्यूज हो सकती है जो ऑलरेडी इस रेफर्ड रिलेशन के अंदर है. This is the relation between foreign key and primary key. अगर आप यहाँ पे कोई नई वैल्यू इंसर्ट करते हो, सो यहाँ पे इंसर्शन रेस्ट्रिक्टेड है. जो रेफरिंग रिलेशन है वहाँ पे आप इंसर्शन नहीं कर सकते हो नई वैल्यू का, आप पुरानी वैल्यूज इंसर्ट कर सकते हो. अगर आपको यहाँ पे इंसर्ट करना है लेटर से 3D, ओके, ये इंसर्शन आप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि 3 जो है वो ऑलरेडी प्रेजेंट है. अगर आपको इंसर्शन करना है 4E, ये भी आप इंसर्शन कर सकते हो, नो इशू. बट अगर आप इंसर्शन करने की कोशिश करते हो 6F, दिस इज नॉट अलाउड क्योंकि 6 जो है वो प्राइमरी की है. 6 जो है वो ए एट्रीब्यूट है जो कि क्योंकि ए रेफर कर रहे हैं हम ए दिस प्राइमरी की को, तो इसके अंदर कोई नई वैल्यूज नहीं हो सकती क्योंकि ये इसको रेफर कर रहा है. इसके अंदर वही वैल्यूज हो सकती हैं जो पहले से ही रेफर रिलेशन के अंदर है, कोई नई वैल्यूज नहीं हो सकती. दूसरी चीज़ ये, अगर आप यहाँ से कोई वैल्यू डिलीट करते हो तो इस टेबल पे इफेक्ट पड़ेगा. अगर वो वैल्यू इस रेफरिंग रिलेशन के अंदर भी थी तो यहाँ से भी डिलीट होनी चाहिए क्योंकि अब लेट अस से ये दोनों टेबल इस तरह से हैं, ये स्टूडेंट टेबल है और ये कोर्स टेबल है. अगर स्टूडेंट टेबल ने लेट अस से स्टूडेंट टेबल लेफ्ट द कॉलेज, स्टूडेंट टेबल में से एक स्टूडेंट ने कॉलेज छोड़ दिया तो उसकी एंट्री कोर्स टेबल में भी ना होनी चाहिए. तो ये मेन टेबल है विच इज़ रेफर टेबल और ये रेफरिंग टेबल है. तो यहाँ पर वही वैल्यूज हो सकती हैं जो पहले से ही इस रेफर्ड रिलेशन के अंदर हैं. तो यहाँ पे आप कोई नई वैल्यू इंसर्ट नहीं कर सकते हो, यहाँ से कोई वैल्यू डिलीट नहीं कर सकते हो. अगर आप ऐसा करते हो तो दिस विल बी द वायोलेशन ऑफ इंटीग्रिटी कॉन्स्टेंट. ओके, इंटीग्रिटी कॉन्स्टेंट कौन से वाला कॉन्स्टेंट? दैट इज रेफरेंशियल इंटीग्रिटी कॉन्स्टेंट. ओके, इंटीग्रिटी कॉन्स्टेंट कई तरह के होंगे, जैसे कि की कॉन्स्टेंट, डोमेन कॉन्स्टेंट एंड रेफरेंशियल इंटीग्रिटी कॉन्स्टेंट. रेफरेंशियल इंटीग्रिटी कॉन्स्टेंट जो रेफर करता है वो करता है फॉरन की को, जहाँ पे आप फॉरन की यूज कर रहे होगे दैट इज रेफरेंशियल इंटीग्रिटी कॉन्स्टेंट. रेफरेंशियल इंटीग्रिटी कॉन्स्टेंट तब वायलेट होगा अगर आप रेफरिंग रिलेशन के अंदर कोई नई वैल्यू इंसर्ट करने की कोशिश कर रहे हो, या फिर रेफर्ड रिलेशन के अंदर से कोई ऑलरेडी जो वैल्यू रेफरिंग रिलेशन के अंदर भी है उसको डिलीट करने की कोशिश कर रहे हो. इन दो केसेस में हो सकता है, और भी केसेस में हो सकता है लाइक इंसर्शन, डिलीशन, अपडेशन, इन सब में हो सकता है, लेकिन वो डिपेंड करेगा कौन सी टेबल से आप कर रहे हो. फॉर एग्जाम्पल, अगर आप इस टेबल में कुछ अपडेट कर रहे हो तो आप अपडेट कर सकते हो अगर वो वैल्यू पहले से ही इसके अंदर है. ओके, अगर लेटर से आप यहाँ से 2 को 3 करने की कोशिश करते हो तो दिस इज अलाउड, लेकिन आप 2 को 5 करने की कोशिश करते हो दिस इज नॉट अलाउड क्योंकि 5 जो है वो रेफर्ड रिलेशन के अंदर बिलोंग नहीं करता है.
सो पहला ऑप्शन कह रहा है कि इंसर्शन इन टू कैंडिडेट रिलेशन कैन कॉज कंसिस्टेंसी. अब इनमें देखो रेफर्ड रिलेशन कौन सा है और रेफरिंग रिलेशन कौन सा है. कैंडिडेट रिलेशन जो है वो रेफरिंग रिलेशन है एंड गेट 2014 जो रिलेशन है वो रेफर्ड रिलेशन है. इसका मतलब क्या है कि इसके अंदर आप नई नया इंसर्शन नहीं कर सकते हो और इसके अंदर से आप कोई नया डिलीशन नहीं कर सकते हो, क्योंकि कैंडिडेट रिलेशन BID इज द फॉरन की. जिस रिलेशन के अंदर फॉरन की होगी उसको हम बोलते हैं रेफरिंग रिलेशन, और जिसके अंदर प्राइमरी की होगी उसको बोलते हैं रेफर्ड रिलेशन. सो ये दो चीज़ें अलाउड नहीं है, इंसर्शन इन टू कैंडिडेट रिलेशन विच इज एक्चुअली रेफरिंग रिलेशन एंड डिलीशन फ्रॉम गेट 2014 रिलेशन कैन कॉज इनकन्सिस्टेंसी. दिस टू सेंटेंस आर ट्रू. दिस मीन्स बोथ ऑपरेशन कैन कॉज इनकन्सिस्टेंसी ऑफ डेटा, दैट मीन्स सी इज द राइट आंसर, इंसर्शन भी और डिलीशन भी. अब अगर आप इंसर्शन इसमें करते हो तो कोई दिक्कत नहीं है, अगर आप रेफर्ड रिलेशन में इंसर्शन करते हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर आप इसके यहाँ से डिलीट करते हो तो यहाँ पे प्रॉब्लम आएगी. इसके अंदर आप इससे आप कोई वैल्यू डिलीट करते हो तो नो प्रॉब्लम, लेकिन इसके अंदर आप कुछ इंसर्ट करोगे तो प्रॉब्लम आएगी. ओके, अगर नई वैल्यू इंसर्ट करते हो तो डिपेंड करेगा इंसर्शन कहाँ कर रहे हो, डिलीशन कहाँ कर रहे हो. अगर ये इंसर्शन, अगर ये ऐसा होता है कि इंसर्शन इन टू कैंडिडेट रिलेशन कैन कॉज इनकन्सिस्टेंसी, दिस इज ट्रू. अगर यहाँ पे होता है इंसर्शन फ्रॉम 2014 रिलेशन कैन कॉज इनकन्सिस्टेंसी, नो, यहाँ पे इंसर्शन कर सकते हो. तो इसी तरह से दो रिलेशन अलाउड नहीं है, क्योंकि आप क्या कोशिश कर रहे हो, आप रेफरिंग रिलेशन पे इंसर्ट करने की कोशिश कर रहे हो और रेफर्ड रिलेशन पे डिलीट करने की कोशिश कर रहे हो. ओके, सो दिस इज नॉट अलाउड, दिस विल कॉज द इंटीग्रिटी कॉन्स्टेंट. नेक्स्ट क्वेश्चन इज विच ऑफ द फॉलोइंग ऑपरेटर्स कैन बी यूज बिटवीन मेन क्वेरी एंड सब क्वेरी. अगर हम बात करें नेस्टेड सब क्वेरी की, तो नेस्टेड सब क्वेरी में आपके पास में दो क्वेरी होगी, जैसे कि एक तो आपकी मेन क्वेरी होगी, तो क्वेरी की फॉर्म एक्चुअल में इस तरह से होगी, लाइक दिस, सेलेक्ट स्टार फ्रॉम स्टूडेंट वेयर एग्जिस्ट, यहां पे कुछ भी हो सकता है. अब यहां से आपकी सब क्वेरी स्टार्ट होगी. फॉर एग्जांपल लेट अस से सेलेक्ट स्टार फ्रॉम कोर्स. ओके, तो ये है आपकी सब क्वेरी और ये है मेन क्वेरी. इनके बीच में कुछ चीज़ कुछ यूज़ होगा कि कैसे ये दोनों रिलेटेड हैं, मेन क्वेरी एंड सब क्वेरी रिलेटेड हो किसी ना किसी तरह से. उनके बीच में कुछ क्लोजेज होंगे, वो क्लोजेज क्या क्या हैं, जैसे कि ऑल, एनी, ओके, ग्रेटर देन ऑल और लेस देन ऑल, या फिर ग्रेटर देन एनी, लेस देन एनी. यहाँ पे कई सारे ऑपरेटर्स होंगे, लाइक दिस, इक्वल टू या ग्रेटर देन इक्वल टू. यहाँ पे एग्जिस्ट हो सकता है, यहाँ पे नॉट एग्जिस्ट हो सकता है, यहाँ पे इन हो सकता है एंड नॉट इन हो सकता है. तो ये सब चीज़ें क्या हो सकती है, मेन क्वेरी और सब क्वेरी के बीच में हो सकती है. मेन क्वेरी एंड सब क्वेरी रिलेटेड कैसे होगी, इस क्लोज के थ्रू होगी. ओके, इन दो के बीच में क्लोज होगा, दिस इज सब क्वेरी एंड दिस इज मेन क्वेरी. तो इनमें से कौन सा इनके बीच में यूज हो सकता है, सब मेन क्वेरी एंड सब क्वेरी के बीच में. सो हमने देखा कि एग्जिस्ट यूज हो सकता है, लाइक हम यूज करते हैं पैटर्न मैचिंग के लिए, ओके, स्ट्रिंग मैचिंग के लिए. बिटवीन हम यूज करते हैं अगर हमें कोई वैल्यू फाइंड करनी होती है दो वैल्यूज के बीच में, फॉर एग्जाम्पल वेयर स्टूडेंट आईडी between 20 and 100, तो हम बिटवीन को इस तरह से यूज करते हैं. और नल अलग चीज है, इज नल अलग चीज है. ओके, लेट्स से वेयर स्टूडेंट आईडी इज नल, तो हम ये सब वेयर के साथ यूज करते हैं. और ये स्ट्रिंग मैचिंग के लिए, ये भी वेयर के साथ यूज करते हैं. लेकिन एग्जिस्ट जो है वो मेन क्वेरी एंड सब क्वेरी के बीच में यूज करते हैं. क्वेश्चन नंबर थर्ड, द प्रोजेक्ट ऑपरेटर पाई इन रिलेशनल एल्जेब्रा इज यूज फॉर इलिमिनेटिंग डुप्लीकेट रोज ऑटोमेटिकली फ्रॉम द आउटपुट, इज यूज टू फिल्टर कॉलम्स, इज ए यूनरी ऑपरेटर, हैज डिग्री ऑफ आउटपुट रिलेशन सेम एज इनपुट रिलेशन. तो एक एक ऑप्शन को देखते हैं. पहला कह रहा है कि इज यूज टू एलिमिनेट द डुप्लीकेट रोज ऑटोमेटिकली फ्रॉम द आउटपुट, दिस इज ट्रू. एक्चुअल में जो आपका प्रोजेक्ट ऑपरेटर है रिलेशनल एल्जेब्रा में, ये SQL के सेलेक्ट स्टेटमेंट की तरह ही है. सेलेक्ट भी क्या करता है, सेलेक्ट भी कोई एक एट्रीब्यूट सेलेक्ट करेगा. ओके, जो भी एट्रीब्यूट आप इसके साथ में स्पेसिफाई करोगे ये वो एट्रीब्यूट सेलेक्ट करेगा. फॉर एग्जांपल सेलेक्ट SID, SName, सो ये सब एट्रीब्यूट सेलेक्ट करेगा. और इसी तरह से पाई ऑपरेटर है, पाई के साथ में भी आप एट्रीब्यूट सेलेक्ट करते हो, लाइक पाई SID, SName. लेकिन दो में डिफरेंस है, इसमें और इसमें एक छोटा सा डिफरेंट है, वो ये है कि जो पाई ऑपरेटर है रिलेशनल एल्जेब्रा का, वो डुप्लीकेट्स एलिमिनेट कर देगा ऑटोमेटिकली. लेकिन आपको यहाँ पे डुप्लीकेट एलिमिनेट करने के लिए एक अलग से क्लोज यूज करना पड़ेगा, और वो है डिस्टिंक्ट. सेलेक्ट क्लोज जो होगा, सेलेक्ट क्लोज कभी भी डुप्लीकेट एलिमिनेट नहीं करता है बाय डिफॉल्ट, बट पाई जो है बाय डिफॉल्ट डुप्लीकेट एलिमिनेट कर देगा. तो यहाँ पे आपको यूज करना होगा सेलेक्ट डिस्टिंक्ट. ओके, सो ए इज करेक्ट. पाई ऑपरेटर इज यूज फॉर एलिमिनेटिंग डुप्लीकेट्स रोज ऑटोमेटिकली फ्रॉम द आउटपुट. इज यूज टू फिल्टर कॉलम्स, नो. कॉलम्स फिल्टर करने के लिए हम यूज करते हैं
सेलेक्ट ऑपरेटर, ओके सेलेक्ट ऑपरेटर ऑफ रिलेशन एलजेब्रा, इसके साथ में हम कंडीशन सेटिस्फाई करते हैं। फिल्टर का मतलब यह कि आपको कंडीशन के अकॉर्डिंगली कॉलम सेलेक्ट करने हैं, फिल्टर करने हैं अकॉर्डिंग टू द कंडीशन। इज ए यूनरी ऑपरेटर, दिस इज ट्रू, क्योंकि ये एक टेबल लेगा एज ए इनपुट, ओके उसमें से ये कॉलम्स सेलेक्ट करेगा। तो अंदर क्या होगा, जैसे आप यहाँ पे बाहर पाई ले रहे हो तो अंदर एक टेबल होगी, ओके चाहे वो किसी क्वेरी के रिजल्ट से आई हो सकता है कि यहाँ पे बहुत बड़ी क्वेरी हो उसके रिजल्ट से फिर एक टेबल आई हो, तो ये यूनरी ऑपरेटर है जो एक टेबल एज ए इनपुट लेगा। यूनरी ऑपरेटर इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि ये एक ही टेबल एज ए इनपुट लेगा। हैज डिग्री ऑफ आउटपुट रिलेशन सेम एज इनपुट रिलेशन, दिस इज फॉल्स। जरूरी नहीं है कि जो आपका इनपुट रिलेशन था और उसके बाद में जो आउटपुट रिलेशन आया उसमें भी सेम नंबर ऑफ कॉलम्स फ्रॉम सेम नंबर ऑफ एट्रीब्यूट्स हो, ओके वो अलग हो सकते हैं। तो फर्स्ट एंड थर्ड आर ट्रू। नेक्स्ट क्वेश्चन इज अ टेबल इन ए रिलेशनल डेटाबेस हैज द फॉलोइंग रोज एंड कॉलम्स, ओके ये एक टेबल दी हुई है हमारे पास में। द फॉलोइंग सीक्वेंस ऑफ एसक्यूएल स्टेटमेंट वॉज सक्सेसफुली एग्जीक्यूटेड ऑन टेबल गेट 14 सीएससी, ओके दिस इज द नेम ऑफ टेबल। ये कह रहा है कि जो आपकी क्वेरी है, जो हम क्वेरी चलाने वाले हैं, वो सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हुई है, इसमें कोई एरर नहीं है। तो अपडेट गेट 14 सीएससी सेट मार्क्स इक्वल्स टू मार्क्स प्लस 5, ओके पहला क्या किया हमने, पहले ये क्वेरी चलाई, ये कह रहा है कि अपडेट गेट सीएससी टेबल वेयर सेट मार्क्स, मार्क्स सेट करना है इक्वल्स टू मार्क्स प्लस 5, मतलब जहां पहले मार्क्स थे उनको मार्क्स प्लस 5 कर देना है सबको, ओके लाइक दिस। नल प्लस समथिंग इज ऑलवेज नल, ऑलवेज रिमेंबर। तो सेकेंड क्वेरी है सेलेक्ट एवरेज मार्क्स फ्रॉम गेट 14 सीएससी। अब हमने यूज किया है एवरेज ऑफ मार्क्स। अब ये क्या है, ये एक एग्रीगेट ऑपरेटर है, एवरेज एक एग्रीगेट ऑपरेटर है, और कोई भी एग्रीगेट ऑपरेटर हो हमेशा याद रखना वो नल को इग्नोर करेंगे, इग्नोर्स नल, ओके इसका मतलब क्या है कि ये वाला तो इसमें काउंट ही नहीं होगा। तो कोई भी एग्रीगेट ऑपरेटर हो, लाइक चाहे वो सम हो, चाहे एवरेज हो, चाहे मिनिमम हो, मैक्सिमम हो, कोई भी एग्रीगेट ऑपरेटर हो, वो सब नल वैल्यू को इग्नोर करेंगे, ओके सो एवरेज क्या आएगा, अब 65 प्लस 5 70 हो चुका है, वैल्यूज जो अपडेट होने के बाद में वो 70 हो चुकी है। 53 प्लस 63, अब क्वेश्चन ये कि डिवाइड बाय क्या होगा, डिवाइड बाय 4 होगा, डिवाइड बाय 3, जैसे मैंने कहा कि जो एवरेज ऑपरेटर है वो नल को इग्नोर करेगा, तो डिवाइड बाय 3 होगा, ओके सो द आंसर इज दैट इज 6 18 एंड दिस विल बी 62, ओके दैट इज ऑप्शन सी इज द राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन इज फॉर द रिलेशनल इंस्टेंस ए एंड बी, ए बाई बी इज द लार्जेस्ट रिलेशनल इंस्टेंस क्यू सच दैट क्यू इंटू बी इज अ सबसेट ऑफ ए, ओके कंसिडर ए हैज एग्जैक्टली टू फील्ड्स। तो हमारे पास में एक टेबल है ए जिसके अंदर दो फील्ड हैं एक्स एंड वाई, ओके देन वी हैव बी, बी हैज जस्ट वन फील्ड, ओके हमारे पास में एक टेबल और है बी जिसके पास में एक ही एट्रीब्यूट है जो कि वाई है विद द सेम डोमेन एज इन ए। तो यहाँ पे वाई जो है और यहाँ पे जो वाई है इन दोनों का सेम डोमेन है। डिविजन ऑपरेशन ए बाई बी इज डिफाइंड एज द सेट ऑफ ऑल एक्स वैल्यूज इन द फॉर्म ऑफ यूनरी टपल्स, ओके सेट ऑफ ऑल एक्स वैल्यूज मतलब क्या है कि अब जब आप ए एक्स वाई को बी से डिवाइड करोगे तो आपके पास में जो आंसर आएगा वो एक यूनरी टपल होगा। यूनरी टपल कौन सा होगा, वो एक्स। तो जो रिजल्ट आएगा उसमें टपल एक्स आएगा रिजल्ट में, क्योंकि आप एक्स वाई को डिवाइड कर रहे हो वाई से, ओके सच दैट फॉर एवरी वाई वैल्यू इन अ टपल ऑफ बी देर इज अ टपल एक्स वाई इन ए, ए बाई बी कैन बी डिफाइंड यूजिंग द रिलेशन एलजेब्रा विच वन। सो ये पूरा का पूरा क्वेश्चन सिर्फ डिवीजन ऑपरेशन के बारे में है। ये पूछ रहा है कि इनमें से कौन सा डिवीजन ऑपरेशन को डिनोट करता है, क्योंकि डिवीजन ऑपरेशन जो है वो एक डिराइव्ड ऑपरेशन है। डिराइव्ड ऑपरेशन मीन्स वो कई सारे रिलेशन एलजेब्रा के ऑपरेटर से मिलकर बना हुआ है, ओके तो हमें बताना है कि इनमें से कौन सा रिलेशन कौन सा ऑपरेशन जो है वो इसको डिनोट कर रहा है। तो उसके लिए हम समझते हैं कि डिवीजन ऑपरेशन करता क्या है एक्चुअल में। तो डिवीजन ऑपरेशन कुछ ऐसे करता है, लेट अस से हमारे पास में दो टेबल है, एक टेबल है एनरोल्ड और उसके अंदर दो एट्रीब्यूट्स हैं एस आई डी एंड सी आई डी, ओके और हमारे पास में एक टेबल और है कोर्स जिसके अंदर एक एट्रीब्यूट है, इसके अंदर भी लेट अस से दो एट्रीब्यूट्स हैं सी आई डी एंड फीस। मुझे क्या करना है, इन दोनों को डिवाइड करना है, ओके लेट अस से मुझे फाइंड आउट करना है मेरी क्वेरी है एस आई डी ऑफ स्टूडेंट्स। हम डिवीजन ऑपरेशन को कहाँ कहाँ यूज़ करते हैं, हम ये देखते हैं कि डिवीजन ऑपरेशन को यूज़ कहाँ करते हैं। एस आई डी ऑफ स्टूडेंट्स वो आर एनरोल्ड इन एवरी कोर्स
in every course, or you can say in all courses. Okay, same चीज़ है. तो जहाँ भी किसी क्वेरी में आपको एवरी या फिर ऑल दिखाई देगा वहाँ पे डिवीजन ऑपरेशन लगेगा. ओके, डिवीजन ऑपरेशन लगेगा. तो इसका मतलब क्या है डिवीजन ऑपरेशन का, आपको करना है सिंपली एनरोल्ड एस आई डी सी आई डी डिवाइड बाय जो भी यहाँ पे होगा इन एवरी कोर्स, एवरी के साथ में जो भी होगा आपको जो डिनोमिनेटर में टेबल रखी जाएगी ये वाली टेबल होगी. ओके, कोर्स टेबल, और कोर्स से हम लेंगे सी आई डी. लेटर से जो टेबल्स हैं उनका डेटा ये है, कुछ इस तरह से है एस आई डी सी आई डी. ये टेबल है मेरी एनरोल टेबल जिसके अंदर दो एट्रीब्यूट्स हैं और डेटा कुछ इस तरह से है एस वन एस वन एस वन एस टू एस टू एस थ्री. ओके, सी वन सी टू सी थ्री सी वन सी टू एंड सी वन. ओके, ये है मेरी एनरोल टेबल. और एक दूसरी टेबल है मेरी कोर्स जिसके अंदर दो एट्रीब्यूट्स हैं सी आई डी एंड फी. ओके, सी आई डी है यहाँ पे सी वन सी टू एंड सी थ्री और यहाँ पे कुछ फीस है लेट्स से. यह है कोर्स टेबल. कोर्स टेबल रिप्रेजेंट कर रही है कि कितने कोर्सेज अवेलेबल है. ओके, ये कोर्सेज अवेलेबल है, कौन कौन से कोर्सेज हैं हमारे पास में. हमारे पास में सी वन कोर्स है, सी टू कोर्स है, सी थ्री कोर्स है. स्टूडेंट्स ये हैं, ये टेबल बता रही है कौन सा स्टूडेंट कौन से कोर्स में एनरोल्ड है. लेट से स्टूडेंट एस वन जो है वो कोर्स सी वन में एनरोल्ड है, सी टू में एनरोल्ड है, सी थ्री में एनरोल्ड है. स्टूडेंट एस टू जो है वो सी वन में एनरोल्ड है, एस टू जो है वो सी टू में भी एनरोल्ड है, लेकिन एस थ्री सी वन में एनरोल्ड है सिर्फ. मुझे बताना है कि मुझे वो स्टूडेंट बताने हैं जो हर एक कोर्स में एनरोल्ड है. फॉर एग्जाम्पल अगर आप इस टेबल को देखो तो इस टेबल को देख के आप क्या बता सकते हो, एस वन ही ऐसा कोर्स है जो सारे के सारे कोर्सेज में एनरोल्ड हैं. ओके, तो जब आप करोगे डिवीजन ऑपरेशन इन दो टेबल्स का, जब आप ये करोगे हम क्या यूज़ करेंगे यहाँ पे, डिवीजन ऑपरेशन यूज़ करेंगे. डिवीजन ऑपरेशन हम कैसे चेक करते हैं, इस डिवीजन ऑपरेशन का रिजल्ट क्या होता है. ओके, लेट से आपको डिवाइड करना है एनरोल्ड जिसके अंदर दो वैल्यूज़ हैं एस आई डी एंड सी आई डी डिवाइड बाय कोर्स और जिसके अंदर हमारे एट्रीब्यूट है सी आई डी. हम सिर्फ सी आई डी से डिवाइड करेंगे. ओके, तो इसका पूरे का आंसर आएगा, इसके अंदर वो एट्रीब्यूट्स आएंगे. पहली चीज़ तो एट्रीब्यूट, इसके अंदर इसकी जो टेबल बनेगी उसके अंदर एट्रीब्यूट कौन सा होगा, इसके अंदर एट्रीब्यूट वो होगा जो एस आई जो आपका न्यूमरेटर में एट्रीब्यूट होगा एस आई डी. ओके, लेट अस से आप एस आई डी सी आई डी को अगर आप एस आई डी से डिवाइड करते तो रिजल्ट होता एस आई डी. ओके, क्योंकि अगर आप एस आई डी सी आई डी को एस आई डी से डिवाइड कर रहे हो देन रिजल्ट में आएगा सी आई डी, लेकिन आप एस आई डी सी आई डी को सी आई डी से डिवाइड कर रहे हो देन रिजल्ट में आएगा एस आई डी. सिर्फ एक एट्रीब्यूट आएगा. ओके, एस आई डी. अब इसमें वो एट्रीब्यूट की, अब इसमें वैल्यूज़ क्या होंगी, इसमें वो वैल्यूज़ होंगी जिसमें डिवाइड ऑपरेशन की अगर यहाँ ध्यान से देखते हैं तो आंसर क्या आएगा, एस वन आएगा सिंपली, है ना. एस वन ही ऐसा कोर्स है जो सब में इनरोल्ड है, तो इस पूरे डिवीजन ऑपरेशन का आंसर आएगा एस वन. एस वन हम आंसर कैसे देखते हैं डिवीजन ऑपरेशन में, यहाँ से हम वैल्यूज़ लेंगे इस वाली टेबल में, जो इस टेबल में वैल्यूज़ हैं C1, C2, C3. अब इन वैल्यू को उठाएंगे और इस टेबल में देखेंगे जिस एट्रीब्यूट के लिए ये सारी की सारी वैल्यूज़ एग्जिस्ट करती है. ओके, जहाँ पर एस आई डी के लिए सारी की सारी वैल्यू एग्जिस्ट करती है C1, C2, C3, वो हम रिजल्ट में ले लेंगे. फॉर एग्जाम्पल S1 उठाओ, S1 के लिए C1 भी है, C2 भी है, C3 भी है, तो रिजल्ट में ले लेंगे. अब S2 देखो, S2 के लिए C1, C2 तो है लेकिन C3 नहीं है, तो इसलिए हम इसको रिजल्ट में नहीं लेंगे. S3 के लिए अगर S3 की बात करें तो S3 भी रिजल्ट में नहीं आएगा क्योंकि उसके अंदर सिर्फ C1 है. अगर मैं कहूँ मेरी कोर्स टेबल के अंदर सिर्फ दो ही एक ही वैल्यू है वो है C1. ओके, अब मुझे डिवाइड करना है, तो अगर अब मैं डिवाइड करता हूँ तो रिजल्ट में क्या आएगा, S1, S2, S3 तीनों आएंगे, क्योंकि मुझे ये देखना है कि ये किस किस के लिए किस किस के लिए बिलोंग करती है इस टेबल में. C1 जो है S1 के लिए बिलोंग करता है, S2 के लिए भी है और S3 के लिए भी है. तो अगर मैं यूज़ करता हूँ C1, C2, C3 तो रिजल्ट आएगा S1, क्योंकि S1 ही ऐसा स्टूडेंट है जो सारे के सारे कोर्सेज में एनरोल्ड हैं. इंटरनली ये काम कैसे होगा, इसकी डेफिनेशन क्या है, जो आपका डिवीजन ऑपरेशन है इसकी डेफिनेशन क्या है. इंटरनली काम कुछ ऐसे हो रहा होगा, एक्चुअल में बहुत बड़ी क्वेरी एग्जीक्यूट हो रही होगी, बाहर से तो डिवाइड ऑपरेशन लग रहा है लेकिन डिवाइड ऑपरेशन जो है वो एक डिराइव्ड ऑपरेशन है. और डिराइव्ड कैसे किया गया है, इसकी ओरिजिनल डेफिनेशन ये है, पाई एस आई डी एनरोल्ड माइनस पाई एस आई डी एनरोल्ड कार्टेशियन प्रोडक्ट
with course, okay, minus enrolled. अब ये पूरा का पूरा काम कैसे करेगा? ओके, सबसे पहले क्या हो रहा है, हमने सेलेक्ट की पाई एसआईडी सेलेक्ट की एनरोल टेबल से. ओके, एनरोल टेबल से हमने एसआईडी सेलेक्ट करी. एसआईडी सेलेक्ट करने के बाद में आपके पास में क्या क्या एसआईडीज आई, ये वाली, इसका जो रिजल्ट आएगा, इसका रिजल्ट आएगा सिंपली पाई एसआईडी फ्रॉम एनरोल टेबल. एनरोल टेबल से एसआईडी सेलेक्ट करनी है, क्योंकि पाई जो है वो ऑटोमेटिकली डुप्लीकेट रिमूव कर देता है. तो आपके पास में आंसर आएगा S1, S2, S3. ओके, इससे आंसर आ गया है ये. अब आपने कहा कि कोर्स, ओके, कोर्स टेबल सेलेक्ट करो. कोर्स टेबल सेलेक्ट करी तो कोर्स के पास में क्या है, C1, C2, C3. ओके, कोर्स टेबल में है C1, C2 एंड C3. अब आपने कहा कार्टिजन प्रोडक्ट कर दो. ओके, कार्टिजन प्रोडक्ट किया तो आपके पास में कार्टिजन प्रोडक्ट करने के बाद में क्या आएगा, ऑल स्टूडेंट एनरोल्ड इन ऑल कोर्सेज. ओके, वैल्यूज कुछ इस तरह से आएंगी एनरोल्ड एंड कोर्स को कार्टिजन प्रोडक्ट करने के बाद में. S1, C1, S1, C2, S1, C3, उसके बाद में S2, C1, S2, C2, S2, C3, देन S3, C1, S3, C2 एंड S3, C3. ये रिजल्ट आएगा इस पूरी क्वेरी का, यहाँ से लेके और यहाँ तक. ओके, फिर आपने कहा माइनस एनरोल्ड. एनरोल टेबल ये है, माइनस एनरोल टेबल S1, C1, S1, C2, S1, C3, देन S2, C1, S2, C2 एंड देन S3, C1. इसका आंसर क्या आएगा पूरे का, इसका आंसर आएगा, इसमें से आप, इसमें से कुछ सारी की सारी वैल्यूज निकल चुकी होगी. ओके, इस माइनस ऑपरेशन का मतलब क्या है कि इस रिलेशन की वो वैल्यूज जो यहाँ पर रिप्रेजेंट नहीं करती है. S1, C1 है तो ये गया. ओके, S1, C2 है ये भी गया. S1, C3 है ये भी गया. ओके, है ना, S1, C2, C1, C2, C3. अब यहाँ पे S2, C1 है, S2, C2 है, लेकिन S2, C3 नहीं है, ये बच जाएगा. उसके बाद में S3, C1 है, S3, C2 एंड S3, C3. तो यहाँ से आपके पास में कौन कौन सी आई. अब ये जो पूरा रिलेशन देगा, ये रिलेशन क्या आउटपुट देगा आपको, ये रिलेशन आउटपुट देगा इसमें से. ओके, माइनस करने के बाद में जो आया, माइनस करने के बाद में आपके पास में आया है S2, C3, S3, C2, S3, C3. ओके, यहाँ से जो माइनस करने के बाद में ये आया है, आपको उसमें से SID सेलेक्ट करनी है. SID आपने सेलेक्ट करी, SID आई S2, S3. ओके, S2, S3 SIDs आई. अब ये S2, S3 SIDs क्या हैं, ये वो SIDs हैं जो हर कोर्स में एनरोल्ड नहीं है. ओके, ये वो स्टूडेंट IDs हैं जो हर कोर्स में एनरोल्ड नहीं है. अगर ये हर कोर्स में एनरोल्ड होते तो यहाँ पे निकल चुके होते हैं, क्योंकि S1 जो था वो हर कोर्स में एनरोल्ड था, इसलिए वो निकल चुका. ओके, तो यहाँ पे वो SIDs हैं जो हर कोर्स में एनरोल्ड नहीं है. यहाँ से टोटल SIDs हैं, टोटल SID क्या है, मैंने क्या करा, पाई SID एनरोल्ड, सारी SID सेलेक्ट कर ली एनरोल टेबल से. एनरोल टेबल के अंदर SIDs हैं S1, S2, S3. अब जब माइनस करोगे तो आंसर क्या आएगा इसका पूरे का, इसका पूरे का आंसर आएगा S1. ओके, S2 निकल जाएगा, S3 निकल जाएगा, क्योंकि S2 एंड S3 इसमें है, तो S1 रिजल्ट आएगा. टोटल SIDs माइनस दोज SIDs विच आर नॉट इनरोल्ड इन ऑल कोर्सेज. ओके, जब आप सारी SIDs में से उन SIDs को निकाल दोगे जो सब कोर्स में इनरोल्ड नहीं है, तो आपके पास में वो SID बचेगी जो हर कोर्स में इनरोल्ड है. ओके, यही S1 आंसर आया था आपका डिवीजन ऑपरेशन को देखने के बाद में डायरेक्टली. ओके, सो इंटरनली डिवीजन ऑपरेशन ऐसे काम कर रहा है, इसको समझना बहुत जरूरी है, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन आपको बड़े बड़े एग्जाम्स में डिवीजन ऑपरेशन पे दिखाई देंगे. सो डिवीजन ऑपरेशन की डेफिनेशन ये है, पाई SID एनरोल्ड, पाई SID SID एनरोल्ड इनटू कोर्स माइनस एनरोल्ड. ओके, तो अब हमें बताना है कि इनमें से कौन सी जो है वो इसकी डेफिनेशन है डिवीजन ऑपरेशन की. तो अगर आपके पास में डिवीजन ऑपरेशन ऐसे दिया हुआ है, ए के अंदर है XY और आपको डिवाइड करना है इसको बी के वाई एट्रीब्यूट से. सो ऑब्वियसली आंसर तो क्या आएगा, एक्स एट्रीब्यूट आएगा आंसर में. लेकिन इंटरनली क्या हो रहा होगा, इंटरनली कुछ ऐसे हो रहा होगा, पाई एक्स ए बिल्कुल इसी तरह से, पाई SID एनरोल्ड इसी तरह से माइनस फिर से पाई एक्स ए. ओके, फिर अंदर पाई एक्स ए इंटू बी माइनस बी. ओके, सो ये डेफिनेशन है आपके डिवीजन ऑपरेशन की, दैट मींस आंसर इज ए. नेक्स्ट क्वेश्चन इज कंसीडर द फॉलोइंग रिलेशनल टेबल. ये टेबल दी हुई हमारे पास में, इसमें दो चीजें हैं, नेम एंड रैंक.
फिर क्वेश्चन पूछा हुआ है फाइंड द नंबर ऑफ टपल्स इन द रिजल्ट प्रोड्यूस्ड बाय द फॉलोइंग एसक्यूएल क्वेरी, रैंक 1 इज द हाईएस्ट रैंक एंड 4 इज द लोवेस्ट रैंक, और आपकी क्वेरी है सेलेक्ट एस डॉट नेम फ्रॉम स्टूडेंट एस, स्टूडेंट एस का मतलब है कि आपने स्टूडेंट स्टूडेंट टेबल को एस रीनेम कर दिया है, वेयर 3 ग्रेटर देन इक्वल्स टू सेलेक्ट काउंट डिस्टिंक्ट रैंक, ओके फ्रॉम स्टूडेंट एस टी, वेयर एस टी डॉट रैंक इज लेस देन एस डॉट रैंक, ओके तो इसने सेम टेबल के दो ऑब्जेक्ट सेम टेबल के ही दो कॉपीज बना दिए, एक कॉपी है एस एक कॉपी है एस टी, अब उन्हीं को हम चेक कर रहे हैं। सबसे पहले हम इंटरनल क्वेरी में जाएंगे, सेलेक्ट काउंट डिस्टिंक्ट रैंक, आपको डिस्टिंक्ट रैंक काउंट करनी है किस कंडीशन पे, फ्रॉम स्टूडेंट एस टी वेयर एस टी डॉट रैंक इज लेस देन एस डॉट रैंक, जहाँ जहाँ पर रैंक जो है वो छोटी है, जहाँ जहाँ पर दूसरी टेबल की, पहली टेबल है एस ओके दूसरी टेबल है एस टी, आप क्या कर रहे हो यहाँ से एक एक रोज उठा रहे हो और उसको रैंक को कंपेयर कर रहे हो एस टी की टेबल से, ओके जहाँ पर भी इस टेबल की रैंक बड़ी है उसको आप रिजल्ट रिलेशन में ले लोगे और उसके बाद में काउंट करोगे टॉप की रैंक्स, ओके टॉप की रैंक्स काउंट करने के बाद में फिर आप कह रहे हो वेयर 3 ग्रेटर देन इक्वल्स टू ग्रेटर देन, मीन्स ये रैंक जो है वो ग्रेटर देन लेस देन इक्वल्स टू है 3 के, तो आप क्या कर रहे हो एक्चुअली में टॉप की 3 रैंक्स जो है वो काउंट टॉप की 3 रैंक्स सेलेक्ट कर रहे हो, ओके टॉप की 3 रैंक्स कौन कौन सी है 1, 2 एंड 3, सो दिस विल द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन। कंसिडर द फॉलोइंग रिलेशंस आर एंड एस, ओके हमारे पास में दो रिलेशंस हैं और ये पूछ रहा है कि फाइंड द नंबर ऑफ टपल्स इन आर लेफ्ट जॉइन एस, ओके लेफ्ट आउटर जॉइन क्या करता है, लेफ्ट टेबल के सारे कॉलम से लेगा, ओके ये सिंपली आपका कार्टेशियन प्रोडक्ट की तरह ही है, नॉर्मल जॉइन नहीं है क्योंकि कार्टेशियन प्रोडक्ट में और नॉर्मल जॉइन में क्या डिफरेंस है, यहाँ पर दो एट्रीब्यूट्स जो है वो कॉमन है बी सी, अगर आप जॉइन ऑपरेशन कर रहे हो तो जो कॉमन एट्रीब्यूट्स है वो एक बार ही लेंगे, लेकिन कार्टेशियन प्रोडक्ट में हम सिर्फ एट्रीब्यूट्स दो बार लेंगे, ओके दोनों बार लेंगे, विच मीन्स जो आपकी फाइनल इनका रिजल्ट आएगा उस रिजल्ट में कितने एट्रीब्यूट्स होंगे, उस रिजल्ट में एट्रीब्यूट्स होंगे ए बी सी डी सी एंड डी, ये सब एट्रीब्यूट्स होंगे। अब इसमें वैल्यूज किस तरह से होगी, तो हम क्या करते हैं लेफ्ट की सारी वैल्यूज लेंगे और राइट में अगर इन वैल्यूज के लिए कोई वैल्यू नहीं है उन पे हम नल लिख देंगे, फॉर एग्जांपल हमने लिया 1, 2, 3 इधर की पूरी टेबल ली, इधर गए तो 1, 2, 3 के लिए यहाँ पे 2, 3 के लिए कोई वैल्यू है बी सी की, यस बी सी की 2, 3 के लिए हमारे पास में वैल्यू है 2, 3, 10, ओके नेक्स्ट हम देखेंगे 4, 5, 6, ओके 4, 5, 6, अब हमें देखना है कि 5, 6 दो कॉमन एट्रीब्यूट्स हैं कौन कौन बी सी के बेसिस पे देखना है हमें 5, 6 के लिए क्या वैल्यू एग्जिस्ट करती है यहाँ पे नहीं है, सो हम क्या लिखेंगे नल, ओके फिर आप देखेंगे 7, 8, 9, तो आपने देखा 7, 8, 9 तो बी सी है 8, 9, क्या 8, 9 के लिए कोई वैल्यू एग्जिस्ट करती है, नहीं करती है, तो हम लिखेंगे नल, तो इधर की सारी वैल्यूज लेंगे, इधर जो वैल्यूज एग्जिस्ट नहीं करती है उनके लिए हम नल लिख देंगे, सो फाइंड द नंबर ऑफ टपल्स, सो देर विल बी 3 टपल्स इन दिस फाइनल रिजल्ट, अगर आप लिखते हो राइट आउटर जॉइन तो राइट आउटर जॉइन में क्या करेंगे राइट टेबल के सारी वैल्यूज लेंगे, उसके बाद में जो यहाँ पर वैल्यू एग्जिस्ट नहीं करती है जिन वैल्यूज के लिए उनके सामने हम नल लिख देंगे, सो आंसर विल बी 3। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास में दो टेबल्स हैं स्टूडेंट और उसके अंदर 3 एट्रीब्यूट्स हैं आईडी नेम एंड डिपार्टमेंट्स, आईडी इसमें प्राइमरी की है, कोर्स के अंदर 3 एट्रीब्यूट्स हैं 4 एट्रीब्यूट्स हैं सीआईडी आईडी ग्रेड एंड डिपार्टमेंट, सीआईडी एंड डीआईडी दोनों मिलकर हमारे एक प्राइमरी की बना रहे हैं, व्हाट इज द आउटपुट ऑफ फॉलोइंग एसक्यूएल क्वेरी, सो हमें एक क्वेरी दी हुई है सेलेक्ट स्टार फ्रॉम स्टूडेंट एस वेयर नॉट एग्जिस्ट, सेलेक्ट स्टार फ्रॉम कोर्स सी वेयर सी डॉट आई डी इक्वल टू एस डॉट आई डी एंड सी डॉट ग्रेड ग्रेटर इन 4.0, ओके सबसे पहले हम क्या करेंगे सब क्वेरी को सोल्व करेंगे, ओके ये है मेन क्वेरी यहाँ से लेके यहाँ तक और यह है सब क्वेरी, उसके बीच में है नॉट एग्जिस्ट, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है,
ओके तो सेलेक्ट स्टार फ्रॉम कोर्स सी, कोर्स सी के सी कोर्स के सारे एट्रीब्यूट सेलेक्ट करने हैं. स्टार का मतलब है कि सेलेक्ट ऑल द एट्रीब्यूट्स. ओके अगर यहाँ पे एक पर्टिकुलर एट्रीब्यूट स्पेसिफाई होता तो हम सिर्फ वही एट्रीब्यूट सेलेक्ट करते हैं, लेकिन स्टार का मीन्स है कि सेलेक्ट ऑल द एट्रीब्यूट्स ऑफ दैट टेबल. सेलेक्ट स्टार फ्रॉम कोर्स एस वेयर सी डॉट आई डी इक्वस टू एस डॉट आई डी. ओके तो इसका मतलब क्या है, सी डॉट आई डी इक्वस टू एस डॉट आई डी. हमें वही कोर्सेज सेलेक्ट करने हैं, वही एट्रीब्यूट सेलेक्ट करने हैं कोर्स से जिनकी आईडी जो है वो स्टूडेंट टेबल में भी है. ओके एस डॉट आई डी भी है और सी डॉट आई डी भी है, मतलब जिनमें स्टूडेंट आईडी मैच कर रही है. ये आईडी जो है ये स्टूडेंट आईडी है. इस टेबल का मतलब क्या है, इसको अगर रियल लाइफ में देखते हो तो इस टेबल का मतलब ये है, ये टेबल स्टूडेंट की इन्फॉर्मेशन बता रही है कि स्टूडेंट कौन कौन से हैं, कि आईडी क्या है, स्टूडेंट की नेम क्या है और वो कौन से डिपार्टमेंट से बिलोंग करता है. ओके बाकी दूसरी टेबल क्या बिलोंग कर रही है, दूसरी टेबल बता रही है आपकी के कोर्स की आईडी क्या है और उस आईडी उस कोर्स में कौन स्टूडेंट एनरोल्ड है. ये कोर्स आईडी आईडी जो है इसीलिए दोनों चीज़ मिलकर प्राइमरी की बना रही है. ओके क्योंकि कोर्स आईडी जो है वो डुप्लीकेट हो सकती है और आईडी भी डुप्लीकेट हो सकती है, लेकिन दोनों कॉम्बिनेशन डुप्लीकेट नहीं हो सकता है. ओके ये टेबल बता रही है कौन सा स्टूडेंट किस कोर्स में एनरोल्ड है. ओके तो यहाँ से हम वही कोर्सेज की एट्रीब्यूट्स उठा रहे हैं जिनमें आईडी जो है मैच करी, मतलब वो स्टूडेंट्स जो एक्चुअल में एनरोल्ड है एंड सी डॉट ग्रेड ग्रेटर देन 4.0. तो आपने वो एट्रीब्यूट सेलेक्ट कर लिया है यहाँ से जहाँ पर ग्रेड जो स्टूडेंट जो है वो एनरोल्ड है किसी कोर्स में, क्योंकि इससे हमने क्या इंश्योर कर लिया, अगर वो स्टूडेंट जो है वो दोनों टेबल्स में, यानी कि स्टूडेंट टेबल में भी है और कोर्स टेबल में भी, इसका मतलब ये कि वो स्टूडेंट किसी कोर्स में एनरोल्ड है. ओके ये एनरोल्ड टेबल की तरह है. तो अगर वो स्टूडेंट एनरोल्ड है एंड उसकी ग्रेड जो है ग्रेटर देन 4.0 है, यहाँ से हमने सारे के सारे स्टूडेंट सेलेक्ट कर लिए. ओके सेलेक्ट स्टार फ्रॉम स्टूडेंट एस, यहाँ से हमने स्टूडेंट के सारे एट्रीब्यूट सेलेक्ट कर लिए. उसके बाद में आपने कहा कि सेलेक्ट दोज स्टूडेंट वे वो हैव ग्रेड ग्रेटर देन 4.0. ओके सारे स्टूडेंट माइनस वो स्टूडेंट जिनकी ग्रेड जो है वो ग्रेटर 4.0 से ज़्यादा है. तो कौन से स्टूडेंट बचे, वो स्टूडेंट बचे जिनकी ग्रेड जो है लेस देन 4.0 है. ओके या फिर कह सकते हो कि जिनकी ग्रेड जो है वो लेस देन इक्वल टू 4.0 है. ग्रेटर देन का उल्टा क्या होगा, ग्रेटर देन का उल्टा होगा लेस देन इक्वल टू. ओके नॉट एग्जिस्ट की वजह से, नॉट एग्जिस्ट कह रहा है कि यहाँ से वो एट्रीब्यूट सेलेक्ट करो जो इस इनर क्वेरी में एग्जिस्ट नहीं करते हैं. ओके तो इनर क्वेरी में क्या एग्जिस्ट करते हैं, इनर क्वेरी में वो स्टूडेंट्स हैं जिनकी ग्रेड जो है 4.0 से ज़्यादा है. तो सारे के सारे स्टूडेंट माइनस वो स्टूडेंट जिनकी ग्रेड जो है 4.0 से ज़्यादा है, तो आपके पास में वो स्टूडेंट बचेंगे जिनकी ग्रेड जो है वो लेस देन इक्वल टू 4.0 है. तो आप कह सकते हो कि डिस्प्ले ऑल स्टूडेंट हु नेवर गॉट अ ग्रेड अबव 4.0, दिस इज ट्रू. ओके जिनकी ग्रेड जो है 4.0 से ज़्यादा नहीं है, यानी कि लेस देन इक्वल टू है, ज़्यादा नहीं है, बट इसको आप क्या बोल सकते हो, दूसरी लैंग्वेज में बोल सकते हो कि लेस देन इक्वल टू 4 है. ओके नॉट अबव 4.0 मीन्स नॉट अबव 4.0 मीन्स लेस देन इक्वल टू 4. डिस्प्ले ऑल स्टूडेंट्स हु नेवर गॉट ए ग्रेड लेस देन और इक्वल टू 4.0. ओके ये इसका बिल्कुल उल्टा कह रहा है. अगर इसमें होता कि डिस्प्ले ऑल, एक्चुअल में ये क्या डिस्प्ले कर रहा है, डिस्प्ले कर रहा है वो स्टूडेंट जिनकी ग्रेड जो है लेस देन इक्वल टू 4.0 है, लेकिन ये कह रहा है कि डिस्प्ले ऑल स्टूडेंट्स हु नेवर गॉट. ओके ये इस वर्ड की वजह से ये पूरा का पूरा ऑप्शन जो है गलत हो गया. अगर ये होता कि डिस्प्ले ऑल स्टूडेंट वो गॉट ए ग्रेड लेस देन और इक्वल टू 4.0 तब ये सही था. ओके सो ये ऑप्शन इनकरेक्ट है इसकी वजह से. डिस्प्ले ऑल स्टूडेंट्स वो गॉट ए ग्रेड अबव 4.0 ये भी गलत है, क्योंकि ये बिल्कुल उल्टा ही कह रहा है. अगर यहाँ पे नॉट एग्जिस्ट की जगह पे सिर्फ एग्जिस्ट होता तो फिर ये सी ऑप्शन सही था, डिस्प्ले ऑल स्टूडेंट्स वो गॉट ए ग्रेड अबव 4.0. ओके डी ऑप्शन कह रहा है कि डिस्प्लेस ऑल स्टूडेंट्स वो गॉट ए ग्रेड लेस देन 4.0. ओके ये लेस देन कह रहा है, एक्चुअल में लेस देन इक्वल्स टू होना चाहिए था. ओके क्योंकि ग्रेटर देन का उल्टा क्या होगा, लेस देन इक्वल्स टू. अगर आप सारे के सारे स्टूडेंट में से ग्रेटर देन 4.0 स्टूडेंट वाले निकाल दो तो लेस देन इक्वल टू स्टूडेंट वाले बचेंगे. सो ये इसमें क्योंकि इक्वल का साइन नहीं है इसलिए डी ऑप्शन भी इनकरेक्ट है. सो आंसर इज ऑप्शन ए. नेक्स्ट क्वेश्चन इज आइडेंटिफाई रिलेशनल एलजेब्रा क्वेरी दैट कैन प्रोड्यूस द अबव रिजल्ट, यानी कि जो ये रिजल्ट प्रोड्यूस कर सकती है. ओके इस क्वेश्चन के बारे में पूछ रहे हैं, ये दो क्वेश्चन लिंक्ड है एक दूसरे से. ये कह रहा है कि जो यहाँ पे आंसर आया है डिस्प्ले ऑल स्टूडेंट वो नेवर गॉट अ ग्रेड अबव 4.0, इसके लिए हमें क्वेरी लिखनी है, इनमें से कौन सी क्वेरी हो सकती है. ओके क्वेरी ये है डिस्प्ले ऑल स्टूडेंट्स. ओके क्वेरी है हमारी डिस्प्ले ऑल स्टूडेंट्स वो नेवर गॉट अ ग्रेड अबव 4.0. ओके
तो इसकी आप एसक्यूएल रिलेशन एलजेब्रा में क्वेरी कैसे लिख सकते हो? पहली क्वेरी कह रही है कि सेलेक्ट स्टूडेंट, सेलेक्ट द आईडी फ्रॉम स्टूडेंट माइनस पी पाई आईडी ग्रेड ग्रेटर देन 4.0. पहले हमने क्या किया, कोर्स टेबल से वो स्टूडेंट सेलेक्ट कर लिए जिनकी ग्रेड जो है 4.0 से ज़्यादा है. ओके, फिर उनको ज्वाइन किया स्टूडेंट के साथ में. ज्वाइन करने के बाद में ओके, ये ज्वाइन ऑपरेशन एक्चुअल में यहाँ के बाद हो रहा है. ओके, इस पूरे के बाद ज्वाइन ऑपरेशन हो रहा है. पहले ये है और फिर ज्वाइन ऑपरेशन है. तो पहले हम इसको सॉल्व करेंगे. दैट इज़ आपने वो स्टूडेंट आईडी सेलेक्ट कर ली है कोर्स टेबल से जिनकी ग्रेड 4.0 से ज़्यादा है. सारी की सारी आईडी माइनस वो आईडी जिनकी ग्रेड जो है 4.0 से ज़्यादा है. तो आपके पास में कौन सी आईडी बची? आपके पास में वो आईडी बची जिनकी ग्रेड जो है लेस देन इक्वल्स टू 4.0 है. उनको ज्वाइन करो स्टूडेंट के साथ में. तो जो स्टूडेंट टेबल में है वो आपके पास में एस आई डी वो सब एट्रीब्यूट्स आ जाएंगे. ओके, तो ये सही है. बी में क्या प्रॉब्लम है? सो आपने कहा पाई एस आई डी स्टूडेंट इंटू कोर्स. पहले आपने स्टूडेंट कोर्स टेबल को ज्वाइन किया और उसमें से आईडी सेलेक्ट कर ली. ओके, आईडी सेलेक्ट करने के बाद में आपने वो कॉलम सेलेक्ट करें. आपने कहा कि पाई ग्रेड ग्रेटर देन 4.0 माइनस पाई आईडी स्टूडेंट. ओके, सो यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है? आप ये जो कंडीशन है वो बाहर लगा रहे हो. ओके, पहली चीज़ तो ये है. पहले आपने क्या करा, आपने वो स्टूडेंट सेलेक्ट कर लिए जिनकी ग्रेड जो है 4.0 से ज़्यादा है. ओके, पहले आपने क्या करा, पहले आपने वो स्टूडेंट सेलेक्ट कर लिए जिनकी ग्रेड 4.0 से ज़्यादा है माइनस, फिर आपने सारे के सारे स्टूडेंट से उसको माइनस कर दिया है. सारे के सारे स्टूडेंट में से माइनस नहीं किया एक्चुअल में, इसमें से सारे स्टूडेंट माइनस किए हैं. तो आपके पास में एक्चुअल में उल्टा बचेगा. ओके, ये क्वेश्चन पूरा उल्टा हो जाएगा. आपके पास में कुछ भी नहीं बचेगा क्योंकि यहाँ पे तो सारे के सारे स्टूडेंट आईडीज़ है और यहाँ पे सिर्फ सबसेट ऑफ आईडीज़ है ना. सबसेट ऑफ आईडीज़ मीन्स सिर्फ वही आईडीज़ हैं जिनकी ग्रेड जो है 4.0 से ज़्यादा है. तो इस रिलेशन में कुछ भी नहीं बचेगा. ओके, सो दिस इज़ रॉन्ग. अब ये कह रहा है कि स्टूडेंट और कोर्स को ज्वाइन करो और वो स्टूडेंट सेलेक्ट कर लो जिनकी ग्रेड जो है 4.0 से ज़्यादा है. ये बिल्कुल उल्टा कह रहा है. हमें एक्चुअल में वो स्टूडेंट चाहिए जिनकी ग्रेड जो है कभी भी 4.0 से ज़्यादा ना हो, यानी कि डिस्प्ले ऑल स्टूडेंट्स वो नेवर गॉट ए ग्रेड अबव 4.0. ओके, ये बिल्कुल उल्टा कह रहा है. सो ये भी इसी तरह से है. ओके, सो ए इज द राइट आंसर. नेक्स्ट क्वेश्चन है, सपोज वी हैव अ डेटाबेस कंसिस्टिंग ऑफ द फॉलोइंग थ्री रिलेशंस. एक डेटाबेस इसमें तीन रिलेशन है, फ्रीक्वेंट्स जिसमें दो एट्रीब्यूट्स है कस्टमर एंड होटल, एक है सर्व्स जिसमें होटल एंड स्नैक्स हैं. ये बता रहा है कि एक कस्टमर है वो फ्रीक्वेंटली इस टेबल इस होटल में फ्रीक्वेंटली स्टे करता है. ये कस्टमर है और ये होटल है, ये रिलेशनशिप है कस्टमर होटल के बीच में फ्रीक्वेंट्स. ओके, फिर उसके बाद में सर्व टेबल होटल एंड स्नैक्स. ओके, तो ये होटल ये स्नैक्स सर्व करता है. लाइक्स कस्टमर स्नैक्स, ये कस्टमर ये स्नैक्स लाइक करता है. ये तीन टेबल्स हैं. द फर्स्ट इंडिकेट द होटल ईच कस्टमर विजिट, द सेकेंड टेल्स विच स्नैक ईच होटल सर्व्स, जो मैंने बताया. ओके, एंड लास्ट इंडिकेट विच स्नैक्स आर लाइक बाय ईच कस्टमर. एक्सप्रेस द फॉलोइंग क्वेरी इन रिलेशनल एलजेब्रा. आपको ये क्वेरी दी हुई है और आपको रिलेशनल एलजेब्रा में ये एक्सप्रेस करनी है. प्रिंट द होटल्स दैट सर्व द स्नैक दैट कस्टमर रैमर लाइक्स. ओके, ये कह रहा है कि आपको वो होटल्स प्रिंट करने हैं जिसमें से जो वो होटल्स प्रिंट करो जो वो स्नैक्स सर्व करते हैं जो कि कस्टमर रैमर लाइक करता है. ओके, आपको कौन कौन सी टेबल की ज़रूरत है इसमें? पहली चीज़ आपको टेबल की ज़रूरत है लाइक्स, क्योंकि आपको ये भी देखना है कि रामा कौन कौन सी डिसलाइक करता है, तो लाइक्स के लिए आपको इसमें जाना पड़ेगा. फिर आपको कौन सी टेबल की ज़रूरत है? आपको होटल की भी ज़रूरत है, तो होटल के लिए आपको सर्व वाली टेबल में जाना पड़ेगा. फिर आपको होटल का नाम भी प्रिंट करना है, तो इन दो टेबल से काम हो जाएगा हमारा. तो हम क्या करेंगे, पहले हमने वो कस्टमर उठाए लाइक्स वाली टेबल से जिसका नाम राम है. ओके, तो हमने कहा कस्टमर इक्वल्स टू राम. तो अपने पहले राम कस्टमर को उठाया, उसके बाद में कहा आपने प्रिंट द होटल दैट सर्व द स्नैक दैट कस्टमर रामल लाइक्स. ओके, इसमें से आपको सेलेक्ट करना है स्नैक्स. ओके, अब मैंने वो स्नैक्स सेलेक्ट कर लिए हैं जिनको रामल लाइक करता है. उसके बाद मुझे ये देखना है कि जो स्नैक्स रामल लाइक करता है वो कौन सा होटल सर्व करता है. उसके लिए मुझे क्या करना होगा, होटल सर्व वाली टेबल पे जाना होगा. तो मैं इस पूरी टेबल को जो मेरे पास में आंसर आया था उसको सिंपली ज्वाइन कर दे रहा हूँ सर्व टेबल के पास में. अब जो ज्वाइन ऑपरेशन होगा वो किसके बेसिस पे होगा? ज्वाइन ऑपरेशन हमेशा कॉमन एट्रीब्यूट के बेसिस पे होता है और इस टेबल में और सर्व टेबल में कॉमन एट्रीब्यूट है स्नैक्स. ओके, तो इसके बेसिस पे आपके पास में होटल्स आ जाएंगे. वो होटल्स अब आपको यहाँ से सेलेक्ट करना है होटल्स.
तो आपने इस पूरे रिजल्ट में से वो होटल सिलेक्ट कर लिए हैं जो वो स्नैक्स सर्व करते हैं विच कस्टमर रामन लाइक्स. ओके, सिंपल क्वेरी. नेक्स्ट क्वेश्चन इज वी हैव थ्री टेबल्स, कोर्सेज, स्टूडेंट्स एंड रजिस्टर्ड फॉर. ओके, तो ये जो टेबल है रजिस्टर्ड फॉर, ये टेबल इन दोनों के बीच में रिलेशन दिखा रही है, किस कोर्स में कौन से स्टूडेंट ने किस कोर्स में रजिस्टर किया. इसलिए हमारे पास में कोर्स नंबर एंड रोल नंबर जो है वो इसके एट्रीब्यूट्स है रजिस्टर्ड फॉर टेबल के. ओके, कोर्स टेबल है, कोर्स टेबल में कोर्स नंबर प्राइमरी की है, स्टूडेंट टेबल में रोल नंबर प्राइमरी की है. तो ये कह रहा है कि द अंडरलाइंड एट्रीब्यूट इंडिकेट द प्राइमरी की फॉर द रिलेशंस, द ईयर एट्रीब्यूट फॉर द स्टूडेंट रिलेशन इंडिकेट्स द ईयर इन विच द स्टूडेंट इज करंटली स्टडिंग. ओके, तो आपको अब ये पूछ रहा है कि राइट द रिलेशनल एलजेब्रा क्वेरी टू प्रिंट द रोल नंबर ऑफ स्टूडेंट वू हैव रजिस्टर्ड फॉर कोर्स नंबर 322. ओके, सिंपल, बहुत ही सिंपल सी क्वेरी. कह रहा है कि आपको उस स्टूडेंट का रोल नंबर प्रिंट करना है जो कोर्स नंबर 322 के लिए रजिस्टर्ड है. तो मुझे कौन कौन से टेबल की जरूरत पड़ेगी. सिंपली मैं एक टेबल से काम चला सकता हूँ, वो है रजिस्टर्ड टेबल. मैं क्या करूँगा, मैंने कहा कि वेयर कोर्स नंबर इक्वल्स टू 322. मैंने वो एट्रीब्यूट वो टपल सिलेक्ट किया जहाँ पर कोर्स नंबर 322 है. कहाँ, कौन सी टेबल से, फ्रॉम रजिस्टर्ड फॉर. ओके, इस टेबल से मैंने वो टपल सिलेक्ट किया जिसका कोर्स नंबर 322 है. अब मुझे सिर्फ एक एक उस टपल में से सिर्फ एक ही एट्रीब्यूट चाहिए. एक टप उस टपल के अंदर दो वैल्यूज होंगी, दो एट्रीब्यूट्स होंगे, कोर्स नंबर एंड रोल नंबर. ओके, सो आई वॉन्ट ओनली वन एट्रीब्यूट फ्रॉम दैट टपल एंड दैट इज रोल नंबर. ये कह रहा है ना प्रिंट द रोल नंबर. सो यहाँ से सिंपली मैं सिलेक्ट करूंगा प्रिंट रोल नंबर. ओके, सो ये क्वेरी होगी इसके लिए. अब ये कह रहा है कि राइट एसक्यूएल क्वेरी टू प्रिंट द एज एंड ईयर ऑफ द यंगेस्ट स्टूडेंट इन ईच ईयर. ओके, यंगेस्ट स्टूडेंट इन ईच ईयर. सो एज एंड ईयर, पहली चीज कह रहा है कि राइट द एसक्यूएल क्वेरी. ओके, टू प्रिंट द एज एंड ईयर. सो जब भी आप कहते हो कि आपको क्या प्रिंट करना है, आप सिंपली आप किसमें लिखोगे, सेलेक्ट में, सेलेक्ट. सो अगर आप एक चीज ध्यान से दो तो इसमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, वो है इन ईच ईयर. ओके, ईच ईयर मीन्स आपको ईयर वाइज ग्रुप करना होगा. ओके, सिंपल सी क्वेरी होगी, दैट इज सेलेक्ट, आपको क्या सेलेक्ट करना है, प्रिंट द एज एंड ईयर. ओके, सो सेलेक्ट ईयर एंड मिनिमम एज. हम क्या करेंगे, ग्रुप बाय मिनिमम एज कैलकुलेट करेंगे और उनको प्रिंट करेंगे. ओके, सेलेक्ट ईयर मिनिमम एज फ्रॉम एजेस इन द स्टूडेंट टेबल, स्टूडेंट्स एंड सिंपली ग्रुप बाय ईयर. अब क्या होगा, ग्रुप बाय ईयर, ग्रुप बाय स्टूडेंट्स जो है ईयर वाइज ग्रुप हो जाएंगे और हम हियर हम हर ईयर की मिनिमम एज फाइंड आउट करके प्रिंट कर देंगे. ओके, ये कह रहा है कि प्रिंट द एज एंड ईयर ऑफ द यंगेस्ट स्टूडेंट मीन्स मिनिमम एज. ओके, सो हम क्या कर रहे हैं, ग्रुप बाय ईयर करके हर एक ईयर की मिनिमम एज फाइंड आउट कर लेंगे. ईयर का मीन्स है यहाँ पे स्टूडेंट फर्स्ट ईयर में है, सेकेंड ईयर, थर्ड ईयर, फिर फोर्थ ईयर. सो हर एक ईयर की हमने मिनिमम एज फाइंड आउट करी और उसको प्रिंट कर दिया, तो इससे आपका यंगेस्ट स्टूडेंट निकल जाएगा हर एक ईयर में, इन ईच ईयर. ईच ईयर मीन्स ग्रुप बाई एज.